फैज अबीद को मिलिट्री कोर्ट में ले जाते इसको तो हम सजा देंगे असल में टारगेट तो इमरान खान था एक बात का खतरा है कि अगर ये पैनिक में आके इमरान खान को अगर इन्हें मार दिया या कत्ल कर दिया दैट विल बी अल्टीमेट स्टिटी फॉर पाकिस्तान इनका अपना जनरल या अपना आईएसआई का चीफ या अपना कोई आर्मी का चीफ अगर कोई फंस गया है तो उसको निकाले <laughs> तो नहीं तो बनाया जी सबको इमरान खान इज द लीडर एंड पीपल आर विद इमरान खान दैट वन थिंग एकुण। मेरे एकुण। मेरे हाथों से मेरे हाथों से तराशे हुए पत्थर के सनम आज बुध खाने में, में भगवान बने बैठे हैं वालेकुम पाकिस्तान मैं हरफाक के प्लेटफॉर्म से ऑस्ट्रेलिया से साजिदा अमीन और आज मैं यहाँ से शुरू करती हूँ कि गिरती हुई दीवार का हम दर्द हूँ लेकिन गिरती हुई दीवार का हम दर्द हूँ लेकिन चढ़ते हुए सूरज की परस्तिश नहीं करता

आ, मैं प्राइड फील करती हूं उनको यहां लाने के लिए सर शाहीन सहबाई साहब असलाम वालेकुम सर बहुत बहुत मैडम बहुत की शुक्रिया आपका आपको भी सलाम वालेकुम आपके सारे लिस्टर्स को देखने वालों को मेरा सलाम थैंक यू सर शुक्रिया बहुत बहुत आपका बिजी टाइम है आप बहुत बेहतरीन एनालिस्ट हैं ऑब्वियसली व्हेन वी एज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एसेट इज आर एक्सपीरियंस एंड दैट यू हैव ऑन योर रेज्यूमे अ लॉट सर सबसे That पहले आज मैं ये पूछूंगी जैसे पाकिस्तान में जो हालात चल रहे हैं आप देख रहे हैं और एनालिसिस भी करते हैं कि ये जो फैज़ हमीद जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब का जो एक स्टार्ट किया गया पाकिस्तान में व्हाट इज द बैकग्राउंड ऑफ इट एंड ऑफ मिलिट्री टू डू इट जी मैडम देखिए ऐसा हैमीद को इन्होंने जब पकड़ा था और इन इनका ख्याल ये था कि जी फैज हमीद के थ्रू असल में टारगेट तो इमरान खान था इनका अपना जनरल या अपना आईएसआई का चीफ या अपना कोई आर्मी का चीफ कभी भी इनका अपना टारगेट हो ही नहीं सकता बल्कि ये पूरी को कोशिश करते हैं कि जी अगर कोई फंस गया है तो उसको निकालें और, और जिस तरीके से निकाले इन्होंने जो इसके खिलाफ एक्शन शुरू किया था और इन्वेस्टिगेशन शुरू की तो वो इनका टारगेट था कि अमीज साहब जो है वो इन, इनको प्रेशराइज करेंगे उनको उनसे बात बात करेंगे वो रेडी हो जाएंगे कि जी मैं सारी उनकी डर्टी लॉन्ड्री जो है मैं आपको दे देता हूँ आप वो करें और इमरान खान को फंसा लें और फिर उसको हम जिक वो लंबा चलता गया वो हुआ नहीं है जमीन साहब भी अप, उनके पास भी बेष आई एस आई चीफ ही सोल कहते डिसीजन मेकर फॉर साल अगर वो आईएसआई के फील्ड में रहे या इम्पोर्टेंट पोजिशन में रहे कोर कमांडर तो कमांडेंट ही, ही मस्ट है, ही है। जो लोग बताते हैं कि उनके पास हर आदमी का एक फाइल मौजूद है और हर मिलिट्री वाले की भी फाइल मौजूद है और सिविलियन की फाइल भी मौजूद है और और डर्टी इन लोगों की जो डर्टी लाडम्रीज वो सारी की सारी उनके पास मौजूद है और वो उन्होंने मतलब ने चीफ आई एस आई होता है तो वो तो सारी दुनिया से डील करता है तो उन्होंने ये नहीं है कि इनको पकड़ लिया तो वो सारी चीजें उनके कब्जे में आ गई वो पता नहीं कहाँ कहाँ छुपी हुई है किस किस के पास है जिस वक्त जरूरत हो कब कौन सी चीज निकलेगी वो सारा प्लान उनका भी तैयार है जी, तो वो उन्होंने देख के ये तो फिर तो फिर हो जाएगी वो क्या जा करें इस दौरान में ये पॉलिटिकल एक्टिविटी इनकी चलती रही इमरान खान सब काबू नहीं आए जेल में है फिर भी काबू नहीं आए फिर वो अपने उनकी उनके प्रोटेस्ट भी चलते रहे उनके फिर अल्टीमेटली ये मैसेकर आ गया इनको करना पड़ गया या बेवकूफी में कर दिया या वट एवर एपन मगर ये कर दिया इन्होंने अब उनको ये ये कि हम इसको फैज अमीद को मिलिट्री कोर्ट पे ले जाते हैं इसको तो करके तो हम सजा देंगे एंड ही विल इंप्लिकेट इन खान तो वहां जाकर ये फंस गए कि एक तो ये कि ट्रायल करना पड़ेगा दूसरा ये कि ट्रायल में वकील भी होंगे जी जब वकील होंगे तो वकील फिर जाकर बात भी करेंगे बाहर की क्या हो रहा है वॉट आर दार्जेस अभी तक चार्जेस नहीं बताए उन्होंने एक अनाउंसमेंट कर दी कि इज द गई मोटी मोटी बातें कि पोलिटिकल इंटरफेरेंस की उन्होंने इंटरफेरेंस तो तुम उसका पता नहीं कितने हंड्रेड टाइम्स कर रहे हो पोलिटिकल इंटरफेरेंस जुडिशियल इंटरफेरेंस मीडिया में इंटरफेरेंस आप हर घर में इंटरफेरेंस हर हर चीज में इंटरफेरेंस कर रहे हो आप तो पॉलिटिकल इंटरफरेंस और क्या उसके ऊपर चार्ज लगाएंगे तो इन सब चीजों का क्या होगा फिर लोग तो कोई अंधे बेवकूफ कोई पागल तो नहीं है और दुनिया सारी पागल तो नहीं है जा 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 आप एक को पकड़ के पोलिटिकल इंटरफरेंस में लगा दे और दूसरे जो आप खुद कर रहे हैं उसका कोई पूछे नहीं आपसे ये अब आप बड़े मुसीबत में फंस गए वॉट टू डू अच्छा बैक बैक करने का जाने का रास्ता इन्होंने बंद कर दिया अब ये जो इतनी क्लियर कर दिए इसका जवाब देना पड़ेगा तो रियल सीरियस सिचुएशन के लिए अब आगे जाए तो फंसते नॉट एन ऑर्डिनरी मैन जब वो निकालेंगे इनकी चीजें तो फिर वो एक मुसीबत इनको बनेगी और जर्नलों की अगर निकालेंगे तो जर्नल अंदर लड़ेंगे आपस में कहिए हमने किस चक्कर में हम सबको फंसा दिया आपने एक आदमी के लिए हम सबको बीच में आपने चक्कर में डाल दिया किसी के प्लॉट निकलेंगे तो किसी के सीक्रेट अफेयर निकलेंगे तो किसी के वाइज निकलेंगे तो किसी के क्या प्रॉपर्टीज निकलेंगी दुनिया भर में तो ये सब तो उनके पास से है मौजूद तो तो आर्मी, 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 चीफ। चीफ। तो आर्मी चीफ तो बहुत सब, सारे सबसे बड़ा तो सबसे बड़ा तो आर्मी चीफ इनका वो था और और इनके पास तो बड़े सिंपल सिंपल से जवाब मौजूद है फैज अमीद के पास कोई भी गलत काम इन्होंने किया कह देंगे इट वाज एन ऑर्डर फ्रॉम द चीफ अब ऑर्डर अगर मिलिट्री में आ जाए तो जो ऑर्डर देने वाला है वो फंसता है वो फिर वही फंसता है हाँ जी यू हैव टू अबे द ऑर्डर और दिस इज अ मिलिट्री कोड आपको याद हो पता नहीं मुझे तो याद है अक्सर तो, मैं तो भी देखता हूँ उसको तो एक एक फिल्म थी टॉम क्रूज की उसमें यही था वो एक बड़े जर्नल को उन्होंने फंसा दिया एक बंदे को उन्होंने मार दिया था और वो बस टॉम क्रूज साहब ने ले जाके फंसा दिया कि जी ये ऑर्डर था इनका और जनरल साहब हाँ। को आखिर में उन्होंने मान लिया कि जी यस इट वाज ए कोऑर्डिनेट बाय ऑर्डर फंस गया जेल भी जाना पड़ा एग्जैक्टली एंड एवरीबॉडी इज इन लाइन देन अब जो भी है आब...

अब प्रूफ पता नहीं उसमें कितना है नहीं है लेकिन ये कि स्टैंड बाय द स्टोरी के जी मुझे आर्मी बताए अब ये आए जाके इसको डिनाई करें exactly. दुनिया भर दुनिया भर ने फिल्में बनाई हुई हैं इनकी शूटिंग की इनकी मैसेक्टर की और, और हर एक के पास कैमरा होता है हर एक फिल्म बना रहा होता है हर एक अपना रिकॉर्डिंग कर रहा होता है वो सारी की सारी आ, आ, आ रही है बाहर तो ये तो उसमें फंस गए आप उससे जानकर दुनिया में अब ये शोर मच रहे हैं कि जी ये आपने गोली क्यों चलाई और आप बताएं कि क्या क्या, क्या वॉट है तो ये इसको डाइवर्जन के तौर पर लाया जाए ये डाइवर्जन भी मेरे ख्याल फेल हो जाएगी कांट ये तो एक नया प्रिंटर खुलेगा इनके अपने खिलाफ ही टॉकिंग इन इन ए कोर्ट इन फ्रंट ऑफ लॉयर और ये खाली मिलिट्री की कोर्ट नहीं इसकी अपील फिर आ, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में भी जाएगी जी जी बिल्कुल तो ये अगर इनको एक महीने में उनको सेंटेंस कर देंगे तो ये तो नहीं हो सकता है कि सेंटेंस करके और ले चढ़ा दे दे या फांसी लगा दे, वो उनको अपील कर राइट देना पड़ेगा तो वह, वहां जब आएंगे तो वहां ये सारी चीजें फिर खुलेंगी तो फिर किधर जाएंगे तो इन वेरी सो मैं कल सुन रही थी जी जो लॉयर है इमरान खान के फैसल जो है

इन्फॉर्मेशन अबाउट इट सर देखिए इनके पास अगर कुछ होता तो ये अब तक दो साल से लेके बैठे हुए उनको कर चुके होते कितने दफा कर देख चुके होते ये तो। <laughs> ये सब पास करने वाली बातें हैं इसको पकड़ लिया उनको 200 सौ केस बना दिए एक में बेल होती है दूसरे में पकड़ लेते हैं यानी मजाक बनाया हुआ अपना मजाक बनाया हुआ पूरे लॉ सिस्टम का लीगल सिस्टम का मजाक बना दिया सुप्रीम कोर्ट का मजाक बना दिया पैरेलल सुप्रीम कोर्ट आगे खड़ी कर दी वो जज बिल्कुल निकम्मे है वो हर चीज को उन्होंने डिवाइड एंड रूल करके अब आ, कर रहे हैं वो तो दे मेकिंग लाफ, लाफिंग स्टॉक ऑफ देमसेल्फ और किसी को वो दुनिया में कोई इस तरह की बातें नहीं मानता जी आप कर रहे हैं बड़ा ठीक कर रहे हैं बड़ा लीगल सिस्टम है ये कोई नहीं एक बात का खतरा है कि अगर ये पैनिक में आके इमरान खान को अगर मार दिया या कत्ल कर दिया That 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 will will uh, तो will be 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 the the ultimate for Pakistan a biggest biggest disaster and mistake that has to be has prevented को. उसको सर किस तरह से जो ये इंटेंशन रखते हैं like gradually दे That side, they're just checking the temperature of the nation and the temperature, international temperature, and everything. Uh, to my understanding, I can be wrong, sir. So, like as overseas Pakistanis, as you are the journalist and the nation, what they have to do come forward with a प्रो you know, प्लान और वो बड़ा अच्छा चल रहा है उनके सारे जो बिजनेस बंद होगा जब खाना पीना बंद होगा तो तकलीफ तो होगी तो वो दे, एक पीसफुल तरीका है उसके अलावा सर कोई क्या हो सकता है अब देखें देखे, जो ये जो आप बता रही है कि इसको कैसे रोके जाए एक तो इमरान खान के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे उनकी पार्टी चाहे जिधर जाए पार्टी में गो टू हेल्प नो बडी मैटर इन दैटी नो बडी मैटर चाहे वो एमएलए बन जाए लीडर ऑफ द अपोजिशन बन जाए चेयरमैन बन जाए जॉब बन जाए नो बडी मैटर इन दैट पार्टी इमरान खान इज द लीडर एंड पीपल आर विद इमरान खान दैट वन थिंग तो लोगों ने इमरान खान के साथ खड़े रहना है उसकी स्ट्रेंथ इंशाल्लाह दूसरा ये इंटरनेशनल प्रेशर बिल्डअप करना पड़ेगा ये क्या मजाक बचाया हुआ है कि जी दो साल से एक आदमी को बंद किया हुआ है और उसको आप बाहर नहीं आने देते और ये आप सारे ड्रामे लगाए जा रहे हैं दिस टू स्टॉप नाउ देयर टू बी सम प्लेस वेयर यू हैव टू स्टॉप तो ये अब बढ़ेगा इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ भी रहा है और मेरा ख्याल है जब ये एडमिनिस्ट्रेशन यूएस अमेरिका ट्रंप का एडमिनिस्ट्रेशन आएगा तो ये बहुत ज्यादा बढ़ेगा Exactly. इन तो इसका भी खतरा है जी ये तो फिर हम क्या करेंगे तो तो दिस, दिस तो इमरान खान को तो खतरा है लेकिन इमरान खान को बचाने वाले भी बहुत और उन सबको भी पता है इमरान खान मैटर बाकी सब चीजें देटर दे exactly. इनको जो प्रॉब्लम जो हो रहा है विदिन जैसे आपने कहा ना जी अंदर जो इनकी गड़बड़ पड़ी वो वो मसला हो रहा है अभी दो दो दिन तीन दिन पहले मैंने एक, ए, ए, एक ट्वीट की और उसके बाद एक कैंपेन ही चल गई कि जी डीएसी ए में जो जो इनका बुरा हाल हुआ है कि कि जी के उनके प्लॉट्स और उनकी जो कीमतें हैं दे ड्रॉप लाइक फिफ्टी परसेंट से भी कम होकर फोर्टी परसेंट पे आ गई है जो प्लॉट लाइक टेन करोड़ का था वो चला दो करोड़ का भी नहीं बित रहा एंड पीपल आर नॉट बाइंग टोटल बाइंग एंड सेलिंग एंड स्टॉप इन ऑल डीएचए इन पाकिस्तान और hmm. मैं आज एक एक फॉर्मर uh, आर्मी के ऑफिसर है उनसे बात करे था उन्होंने कहा ये डीएचए का अगर आप जाएंगे किसी के पास कोई रिकॉर्ड नहीं है कि कितने हजार बिलियन का इनके पास एसेट्स हैं और जमीनें हैं और प्लॉट्स हैं और क्या ये क्या उन्होंने जमा किया हुआ थाउजेंड्स ऑफ बिलियंस यानी ट्रिलियंस में उन्होंने जमा किया हुआ हो और उनकी अगर आप ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट कीमत गिरा दें तो लुक एट वट यू हैव लॉस्ट द इकोनॉमी इज लॉस्ट द कंट्री इज लॉस्ट और, lost, और उसके बाद सबसे बड़ी बात जो है ना वो मुल्क तक तो जाए जो भी जहां भी जाए इनके ख्याल में जो जर्नलों को इन्होंने प्लॉट्स दिए हैं और जो जर्नैलों को प्रॉमिस किया है कि जी आपको रिटायर होंगे तो हम आपको इतने बिलियन का प्लॉट देंगे इतनी जमीन देंगे इतनी एरियाज़ देंगे दे आर बिकमिंग वर्कलेस उनके उनको खरीदने वाला कोई नहीं है तो जर्नल कह रहे कि कि हमें अगर हमारी सारी उम्र की कमाई यह है कि जी हम आपके साथ मर्डर में और मास किलिंग में और आम में शामिल हो जाए और आपको कुछ ना कहे और आखिर में हमें मिलेगा क्या जी वो एक करोड़ का प्लाट जो है वो बीस लाख का भी कोई नहीं ले रहा तो हम तो सारी उम्र मारे गए हमारी सेविंग ही है तो दिस इज अकमिंग रियल सीरियस इश्यू देखी अगर आर्मी के जो जनरल्स हैं और उनको अगर आखिर में जाके कुछ नहीं मिलेगा इन्होंने तो अपने दस दस साल के एक्सटेंशन करा दिए चेंज है।, हाँ। कर है ये सारे के सारे के रिटायर हो जाएंगे जितने लेफ्टिनेंट जनरल जनरल मेजर जो है वो अब ऊपर आएंगे सारे इनको अंदर एक बड़ी सीरियस सिचुएशन होगी कि हम सारे जो है हम तो आपके हाथ पे खेल के इधर से भी मारे गए लोग भी हमारा खराब हुआ वर्दी पहन के बाहर ही निकल सकते हैं हम जो हमें मिलना था आखिर में रिवॉर्ड वो भी सारा का सारा बेड़ा अगर गया कि जी वो सौ का जो था वो दस रुपए का नहीं रहा तो हम हम फिर क्या करेंगे हम, हमारा फ्यूचर क्या होगा हमारा तो ये विल क्रिएट इट ओन प्रेशर विद इन द आर्मी के जी ये हम नहीं मानते यही जरिया बनेगा सर इस हमारा जो इदारा है इसके रिफॉर्म्स के लिए That was absolutely mm -hmm. needed. Although we need obviously we need the security, we need army. But like there is Exactly. There's a huge need of like there's a need of huge reforms sir. Or yeah जो भी इन्होंने किया और उसके रिएक्शन में जो भी हो रहा है यही जरिया बनेगा हमारी इस, इस प्रोसेस होता है अभी है, हम, हम इस प्रोसेस बात ये हम इस प्रोसेस पे चढ़ गए सड़क पे exactly. चढ़ गए जाने का रास्ता नहीं, रस्ता नहीं। है रास्ता और इमरान खान साहब ऑल द प्रेश इन्फॉर्मेशन दे के अवेयर दे के चढ़ा दिया है अब लोग उसमें चल पड़े अब और तो तो ये तो हुए। हुए। ये अच्छी बात हुई है इमरान खान तो जी जी खत्म होने वाला नहीं वो है। उसने दे दिया ना बिल्कुल, बिल्कुल. तो लोग आएंगे बिल्कुल सही इंशाल्लाह इंशाल्लाह सर ये जो लीडरशिप है इतनी खामोशी इसके ऊपर इतना बड़ा जुल्म हो गया इंतहा हो गई लोगों के बच्चे, और जो जख्मी हैं उनके साथ भी कोई आ, कुछ पूछा नहीं जा रहा नहीं। तो सर ये फल अलीमा खान साहिबा जो हैं, वो मिल गया इमरान खान को तो उन्होंने आके फिर रात को मैं सुन रही थी तो उन्होंने इमरान खान का पैगाम पहुंचाया, आप इसके ऊपर क्या आ, अपनी राय देंगे कि वो उन्होंने कहा है कि पार्टी uh, की लीडरशिप जो है ना इनकी जिनको बड़े पर्स मिल गए बड़े पोजिशन मिल गई कोई लीडर ऑफ अपोजिशन बन गया कोई एमएलए बन गया गाड़ियां मीडिया अटेंशन मिल गई ये सबके सब दे है फॉलेड इन टू द ट्रैप वो भूल गए कि जी दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ वन मैन अगर आपने उसको छोड़ दिया तो यू स्टैंड नो वे उन्होंने स्टेबलिशमेंट ने इन सबको फंसा लिया है कि जी आपको हम ये देते हैं हमसे बात भी करते हैं हम ये भी करते हैं आप ये आ जाए, जाए। तो बहुत सारे के सारे प्रेशर भी हैं उनपे अरेस्ट भी कर रहे हैं उनके घर वालों को प्रेशर डाल रहे हैं मतलब है कि ऑल ट्रिक्स इन ट्रेड जो है ना वो यूज कर रहे हैं उनपे और वो लोग इतने मजबूत नहीं है कि वो खड़े रहे हैं और वो बर्दाश्त करें कुछ लोग हैं जो जेलों में है, कब से है वो बर्दाश्त कर रहे हैं तो बिल्कुल है ना जी फिल्टर होगी इमरान खान की पार्टी बिल्कुल अब जो लीडरशिप है, जो है ये तो दो में, आप, आप अजीमा खान की बात आ, उनकी बात थी। जी। उन्होंने कह दिया कि जी आप इमरान खान ने कहा है, मैं खुद फैसले करूंगा डोंट लिसन टू एनी जरूर बी इन बिल्कुल मेरे हाथों से मेरे हाथों से तराशे हुए पत्थर के सनम आज बुध खाने में भगवान बने बैठे हैं इमरान खान ने ही तो बनाया जी सबको और सारी इवन जाके उनको मिलते नहीं है वो मैं इंटरव्यू सुन रही थी वो जो इनकी है वो एक खातून वजीर वहाँ की जो पहले वो वेदर की मिनिस्टर थी डिड नॉट गो इवन टू दख्मी हुआ है इंतई ना गो के उसको उनको कहा गया जाना वो तो इतना प्रेशर है वहां पे उन लोगों पे के और वो ऑलरेडी सकम टू द प्रेशर गिवन इन उन्होंने कहा जी हम रजिस्ट नहीं करेंगे इमरान खान जो भी कहते हैं कहे हम आपके साथ हैं चलो जी और वो बात ही नहीं कर रहे हो गया दुनिया बात कर रही है लोग बात नहीं करते वो कहते जी हर फैमिली इंडिविजुअली जाके एफ आई आर कराए वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल दिस इज पार्टी और पार्टी लीडरशिप के ये हाल है इनका अगर ये बातें कर रहे हैं कि हर हर फैमिली जिसके बच्चे मर गए जिसके पता नहीं लोग गायब हो गए वो पता नहीं कहाँ से आए थे कितने गरीब है क्या है उनके पास वो लाहौर से इस्लामाबाद आने की पैसे नहीं है उनके वो जाके अदालतों में एफ आई आर कराए दर्ज ये इन लोगों की जो थिंकिंग uh, है ना ये देर देर डोम दे आर गॉन इन इनमें कोई अब बाकी नहीं है They are Everybody who is the कहते हैं की जो लोग ऐसे हैं उनको ये कह दो मौत तो उनको भी आनी है. Like, मौत भी भी तो नहीं।, नहीं है ना फिर इतनी फिर बंदा पीछे होके बैठ जाए फिर हिस्सा ही ना ले आप फिर फायदे भी ना उठाए ना तो दिस आई विल कॉन्डेम हियर अलॉन्ग विद यू हियर दैट अगर आपने ये सारे मरात नहीं है फायदे उठाए अगर आप प्रेशर में पहला काम इमरान खान को अभी तो नहीं कर सकता बिकॉजी And that is जी, what to do. जी जी उनको <laughs> उन लोगों को साथ लेकर चलना है जो उनके साथ हैं आम है और सर आ, मैं ये पूछना चाहूंगी कि एक रूमर उड़ाया जा रहा है या इसमेंगे और उनको केपी के ले जाया जाएगा और ही विल नॉट यू नो इवन एक्टिव इन पॉलिटिक्स फॉर सो मच टाइम वो यू थिंक अबाउट की बात है इसमें कौन सी इमरान खान ने अगर ये सब करना होता तो वो एक कमरे में बैठा होता दो साल से और इन लोगों को छोड़ दिया होता कि जाके आप या करें और जब वक्त आए खड़े होने का तो भाग जाए पीछे से वजीर आला साहब और पता नहीं कौन कौन सब लोगों को छोड़ के गोलियों के सामने भाग गए तो इनके इनके साथ क्या खड़ा होगा इमरान इम्रा, खान और इमरान हाँ। खान तो लोग इमरान खान के चाहते हैं लोग इनमें से एक बंदे के साथ जी. नहीं है ये जी जी बिल्कुल इमरान खान ही तरीके इंसाफ है यहाँ भी अल्टीमेट जी ओवरसीज में भी ऐसा ही है कि जो हैं आप और मेरे जैसे वो तो खड़े हैं वी डोंट केयर वी हैव टू हरफे सदाकत ही हमने बोलना है हर जगह जहां भी बोलना है मगर यहाँ भी ऐसे लोग हैं बट दैट्स ओके सर जो एट द एंड ऑफ द डे पता चल जाता है कि कौन कौन के साथ खड़ा है सच के साथ खड़ा है सो so, सर मैं आपसे एक बात और पूछना चाहूंगी कि आप आगे क्या देखते हैं क्या हमें uh, like, uh, अभी तो ये लोग फंसे हुए बुरी तरह फौजी गेट आउट ऑफ इट क्योंकि रास्ता वापसी का तो अब है नहीं इनका बिकॉज ये जो मल्ड सेक्टर जो हुआ है ना इसके बाद तो सारे डोर टू तो गो बैक एंड डू अ डील वो सब खत्म हो गए mm. क्योंकि अब अब अगर डील कोई करेगा तो पहले लोग पूछेंगे कि जी इनका तो जवाब दो कितने लोगों को मारा कितने लोगों को आपने बॉडीज को गायब कर दिया वेर आर द मिसिंग हंड्रेड ऑफ पीपल थाउजेंड ऑफ पीपल तो ये क्या, करें, क्या करेंगे क्या कहेंगे और फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी भी पूछेगी लोग भी पूछेंगे इनसे कि जी क्या किया किधर है लोग Exactly. तो ये तो ये सिर्फ कह सकते हैं कि जी हम आपको छोड़ देते हैं हम आपके ऊपर ये प्रॉब्लम है आप आप इस, इन बातों में हमें ना फंसाएं ये कह रहे हैं सारे मीडिया को उन्होंने ऑर्डर किया हुआ को कोई मेंशन ही ना करें ये ट्वेंटी सिक्स तो नवम्बर को तो जो इन्होंने तो किया और नहीं कर रहे हैं वो लोग फंसे हुए बेचारे वो क्या वो क्या करें उनके तो पकड़े हुए गुलाम है वो तो कहीं जा नहीं सकते तो मीडिया तो वाले तो तो और तो। सोशल मीडिया अगर ना होता और सोशल मीडिया जैसे आप लोग जैसे करते हैं और बाकी सारे लोग करते हैं तो ये तो बड़े आराम से सारा कुछ खाकर हजम कर जाते हैं। लेकिन वो सब हैं। लोगों ने पकड़ लिया और ये आजकल का दौर है नया दौर है ये पुराने दौर नहीं है जी जी हम तो जी बकायदा हमारी डिस्क लड़ाइया होती थी अपने क्लास फेलोज से जो जनरल्स के बेटे थे ये वो वो हालांकि कहते थे जो नवाज शरीफ है सब कुछ एंड दिस वाज इम्पोर्टेंट एंड ये होना चाहिए था ताकि हमें फैक्ट्स का पता चले कि हम हम गरीब नहीं है हमारी कॉम पुअर नहीं है उसे पुअर बनाया गया है हम लोग चाइना के लिए काम कर सकते हैं हमारे लोग और यहाँ आके हम लोग इतना अच्छा देखें स्टैंड आउट करते हैं वाई वी कैन नॉट पाकिस्तान सो दैट्स सर सो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि नवाज शरीफ को जो अभी दी गई है जो पांच साल के लिए दिस सर एक्चुअली uh, पता नहीं क्या मैंने तो सीरियसली फॉलो भी नहीं किया ही इज नो बडी ही इज इन रेलिवेंट इन दिस सिचुएशन ना इलेक्शन होना है ना uh, अगर इलेक्शन होंगे फौज के मर्जी के खिलाफ तो फिर नवाज शरीफ और ये तो गायब हो जाएंगे मिट्टी में ये फौज के कंधे पे बैठ के उनके छतरी के नीचे उनके कोट के अंदर छुप के बैठे हैं जब तक बैठे हैं और जब तक फौज लड़ रही है लड़ रही है जिस दिन फौजी भाग गए तो तो ये तो खुद ही गायब हो जाएंगे तो दे आर जिनका कोई अपना से है किसी चीज में ना इनकी ये गवर्नमेंट में बैठे हैं गवर्नमेंट को लोग दे डोंट लुक एट एट देर ये जो कोई चीन के दौरे कर रहे हैं कोई पता नहीं कहाँ के दौरे कर रहे हैं अपने मजे कर रहे हैं चलो जब तक है मजे खाई जाओ लगाई जाओ तो देखी जाएगी। बहुत के लिए वो वो तो ऑलरेडी लोगों ने उनको हमेशा के लिए जीरो कर दिया पांच साल क्या होता है <laughs> मतलब नवाज शरीफ तो क्या मुझे लगता है नून को हटा रहे हैं और अब आगे इन लोगों का क्या पीपल्स पार्टी को आगे... मैंने कहा ना कि इतने बुरे फंस गए नो वेयर टू तो गो जिसके ऊपर हाथ डालते हैं वो सला चोर है वो कुछ कर नहीं सकता ही कॉन्ट हेल्प इमरान खान से वो बात नहीं कर सकते लोग जो है वो इमरान खान के साथ खड़े हैं लोग किसी इनकी शक्ल नहीं देखना चाहते आप बिनावल को लाके बैठा मिनिस्टर बना प्रेसिडेंट बेटा उनकी बहन को आप फॉरेन मिनिस्टर बना दे सारा कुछ आर्मी चीफ भी बना दे उनको चले <laughs> कुछ तो थैंक यू सो मच फाइव योर टाइम से और सब भूल गए रह जी जी काम जी गया काम हमारा ही इगावत लिखना थैंक यू सो मच सर आई विल इनवाइट यू अगेन एंड वी विल टॉक अबाउट द करंट अफेयर्स सर थैंक यू पाकिस्तान जिंदाबाद थैंक यू